अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं ट्रैक्टर सेल प्राइस पाक यूट्यूब चैनल। तो आपके सामने आज 2006 मॉडल फिएट 480 मुकम्मल ट्रैक्टर का रिव्यू, मुकम्मल इसकी डिटेल और आखिर में डिमांड। छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो लोग चैनल पर न्यू हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें। 2006 मॉडल ट्रैक्टर है और ये आप इसकी चेसिस देख रहे हैं। बाकी शो पेटी जो है, शो इसका तकरीबन 13 आने शो है। पेटी के लिहाज से भी काफ़ी अच्छी हालत में है। टायरों की कंडीशन इसकी तकरीबन 8 आने पिछले टायर हैं और अगले टायर भी अच्छी हालत में है। ये आप गेयर वाली जगह भी देख सकते हैं। बाकी कोई चीज़ टूटी हुई नहीं, इंजन गेयर ऐसा बिल्कुल बेआवाज़ और ज़बरदस्त है। पंजाब नंबर इसको लगा हुआ है और इसकी जो लोकेशन है वो है सरगोधा, वहाँ पे ये ट्रैक्टर मौजूद है। जिन दोस्त भाई को ट्रैक्टर पसंद आ जाए, डील अपनी ज़िम्मेदारी पे कर सकते हैं। मालिकान का नंबर डिस्क्रिप्शन टाइटल में लगा दिया जाएगा, आपको रब्ता करने में आसानी होगी। इसी तरह का किसी भाई ने कोई ऐड ट्रैक्टर के हवाले से ऐड या वीडियो लगवाना हो तो आप हम बिला झिझक व्हाट्सएप नंबर पर ऐड भेज सकते हैं। मुकम्मल वीडियो की लेंथ तकरीबन 2-2.5 मिनट की होनी चाहिए और इसी तरह पिक्चर भी अच्छी हालत में साफ़ सुथरी ट्रैक्टर की बना के भेज के वीडियो लगवा सकते हैं यूट्यूब चैनल पर। और रिमो की कंडीशन आप इसकी देखें, दूसरी साइड से पेटी भी देख सकते हैं। 2006 मॉडल के हिसाब से ट्रैक्टर अच्छी हालत में है, कोई काम वगैरह मौके पे कोई नहीं है। और डिमांड भी इसकी बहुत ही माकूल डिमांड मालिकान बता रहे हैं। 7,50,000 इसकी डिमांड बता रहे हैं। बाकी ट्रैक्टर के जोड़ वगैरह आप देख सकते हैं, शो भी बिल्कुल अच्छी हालत में, कोई चीज़ टूटी हुई नहीं है। नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।